अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक है। आज मेरे पास आया है सैमसंग A12। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये चार्जिंग नहीं ले रहा है। और जैसा कि मैं आपके सामने कनेक्ट करके दिखाऊंगा, इसमें आप देखिए बिल्कुल ज़ीरो ज़ीरो वोल्टेज है और मेरे हाथ में जो है ये केबल है। तो मैं इसमें चार्जिंग केबल कनेक्ट करता हूँ। तो जैसे ही मैंने चार्जिंग केबल इसमें प्रॉपरली लगाई है तो इसमें देखें आप बिल्कुल वोल्टेज ज़ीरो आ रहा है। ये बेसिकली सैमसंग का A12 मॉडल है। और ये असल में जो फ़ोन अभी आ रहे हैं इनमें ये प्रॉब्लम होती है कि जब ये गिर जाते हैं ना, तो गिरने के बाद इनमें अंदर से जो इसका कंपोनेंट होता है वो लूज़ हो जाता है। तो अभी देखें इसमें कुछ एम्पेयर लेना शुरू करें अभी यहाँ से, और यहाँ पे आया। तो बेसिकली आपने करना ये है कि सिर्फ आपको इसका बैक कवर हटाना है। बैक कवर हटाने के बाद आपको बैटरी डिस्कनेक्ट करके, और बैटरी डिस्कनेक्ट करने के बाद आपने चार्जिंग प्लग को आउट करना है। उसके बाद आपको ट्विज़र लेनी है। ट्विज़र लेने के बाद आप देखें बैटरी की जो ये कनेक्टर है ना, इनको आपने आपस में टच करना है। इससे होगा ये है कि जिसमें वोल्टेज अंदर स्टक हुआ होगा वो जो है ना वो ख़त्म हो जाएगा, और उसके बाद आपका मोबाइल फ़ोन चार्ज होना शुरू हो जाएगा। ये बेसिकली प्रॉब्लम है। इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जो इस तरह ठीक नहीं होती। उसके लिए आपको ये कैप उतारने पड़ते हैं और कंपोनेंट को आपको टेस्ट करना पड़ता है टेस्ट मीटर से। तो अभी ये है कि इसकी जो बैटरी को दोबारा लगाते हैं और फिर देखते हैं इसमें कितना वोल्टेज इसने कंज्यूम किया है। ओके, तो चार्जिंग पोर्ट लगा दी, क्योंकि मेरे हाथ में वीडियो बना रहा हूँ एक हाथ से, तो इस वजह से ये प्रॉब्लम है। तो इसको चार्जिंग पे हमने लगाया है, तो अभी इसको चेक करते हैं कि इसमें कितने वोल्टेज ये ले रहा है। देखिए अभी तक इसमें कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। तो यहाँ से कनेक्टर दबा के देखते हैं। देखिए जैसे मैंने इसको यहाँ से कनेक्टर दबाया है तो यहाँ से जो है इसने वोल्टेज लेना शुरू किया है, ये देखें। और जैसे ही मैं छोड़ूंगा तो इसमें ये प्रॉब्लम असल में यहाँ पे आई है। इसमें हमें लगा प्रॉब्लम यहाँ पे है, तो प्रॉब्लम बैटरी की नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि ये जो इसके कनेक्टर है ना, इसके लूज़ पड़ गए हैं। तो ये डिस्कनेक्ट हमने किया, और डिस्कनेक्ट करने के बाद देखेंगे तो चला गया है, जाहिर सी बात है। तो अभी जैसे ही हम इसको लगाएंगे तो इसने अभी वोल्टेज लेना शुरू कर दिया है। देखिए अभी ये एम्पेयर 42 उसमें आ गए, 51, और ये आई थिंक चार्जिंग पर भी हो रहा होगा। देखिए चार्जिंग इसमें स्टार्ट हो गई है। तो करना ये है कि अगर आपके पास नया कनेक्टर है, ये वाला जो कनेक्टर है ये आप उसको उतारेंगे। अगर आपके पास ये नया कनेक्टर है तो उसको आप रिप्लेस कर दें, या अगर आपके पास माइक्रोस्कोप है तो आप इसको देखें सारे इसके जो कनेक्ट के नीचे से एक पॉट हैं वो प्रॉपरली लगी है कि नहीं है लगी है। और दूसरी बात ये करना है कि आपने इसमें थोड़ा सा अल्कोहल डालना है। अल्कोहल डालने के बाद आपके पास इस तरह का ब्रश होगा, आप उससे अच्छी तरह इसकी सफाई करें। सफाई करने के बाद आप इसको दोबारा लगाएं और ये वर्किंग होना शुरू हो जाएगा। तो मैंने ऐसा कुछ अभी किया नहीं है क्योंकि मुझे नहीं लगता ज़रूरत है इसमें। मैं कॉल के काटने के बाद इसमें जो है वो इसमें हीट गन से इसको मैं प्रॉपरली हीट दूंगा, जिसकी वजह से ये प्रॉपर जो है अंदर से इसके वायर सोल्ड हो जाएंगे, और उसके बाद ये फिर लूज़ प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। तो बेसिकली अभी ये लूज़ है, सम टाइम वर्क कर रहा है, सम टाइम वर्क नहीं कर रहा। तो अभी देखें ये प्रॉपर वोल्टेज ले रहा है, और यहाँ पर अभी देखिए ये करंट उठा रहा है, क्योंकि इसमें काफ़ी टाइम से जो है वो चार्जिंग नहीं है। इसमें बैटरी इसकी बिल्कुल टोटली गई हुई है, तो इसकी वजह से जो है ये देर ले रहा है। सैमसंग के जितने भी ए सीरीज़ के फ़ोन आ रहे हैं बहुत कच्चे फ़ोन हैं। अगर आपके पास बजट ज़्यादा हो तो मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि आप एस सीरीज़ लें या फिर नोट सीरीज़ लें। ये दो सीरीज़ ऐसी हैं, ये बहुत अच्छी हैं। बाकी जो कंपनी ए सीरीज़ बना रही है, जो स्टार्टिंग के इनके फ़ोन हैं, A21 है, A12 है, A14 है, ये बहुत सेंसिटिव फ़ोन है। एक मरतबा नीचे गिरने के बाद इनके जो कंपोनेंट्स होते हैं वो लूज़ पड़ जाते हैं। आप देखें ये जो कंपोनेंट इनके होते हैं ना छोटे छोटे से, इसके अंदर ये लूज़ पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से इसमें कोई भी इशू आ सकता है। या तो चार्जिंग नहीं लेगा, या तो इसका डिस्प्ले नहीं आएगा, या कोई भी प्रॉब्लम इसमें आ सकती है। तो अभी यहाँ पर इसने एम्पेयर जो है वो 1 पॉइंट समथिंग लेना शुरू कर दिया है, और अब ये थोड़ी देर में चार्जिंग लेना शुरू कर देगा। मैं वीडियो को अभी स्किप कर देता हूँ क्योंकि 4 मिनट की वीडियो हो गई है, और जब ये चार्जिंग लेना स्टार्ट कर देगा तो मैं आपको इसको दिखाऊंगा। सबसे पहले क्या करना है आपने, अगर आपका फ़ोन नहीं चार्ज कर रहा है तो आपने इसका ये वाला जो कैप है आपने ये उतारना है स्क्रू ड्राइवर की मदद से। उसके बाद आपने पहले बैटरी को डिस्कनेक्ट करके चेक करना है और दोबारा कनेक्ट करना है। फिर भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं होती तो आप इस कनेक्टर को यहाँ से हल्का हल्का प्रेस करके चेक करें। और अपनी जो मीटर अगर आपके पास है ये आप मंगवा सकते हैं, 2-3 यूरो का मिल जाएगा आपको अली एक्सप्रेस से या फिर ईबे से।
ये टेस्टिंग मीटर है, आप मंगवा लें ये। उसके बाद फिर आप यहाँ से हल्का हल्का जब प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पे देखें कि इसके वोल्टेज इंक्रीज़ हुए कि नहीं हुए। देखिए अभी मैंने दबाया है इसको और देखिए इसके वोल्टेज इंक्रीज़ होना शुरू हो गए हैं। तो इसका मतलब क्या है कि ये लूज़ है, हमें इसको फ़िक्स करना पड़ेगा। और फिक्स करने के लिए हमें जो ये करना पड़ेगा, हमें फ्लैक्स यूज़ करना पड़ेगा। हम थोड़ा थोड़ा इसमें फ्लैक्स डालेंगे इसके साइड्स पर। इसको निकालने के बाद, फ्लैक्स डालने के बाद हम 350 हीट के ऊपर और 50 to 70 हमें इसकी एयर प्रेशर रखना है। और हम इसको इतने डिस्टेंस से, यानी कि आपने बिल्कुल ऐसे नहीं लगाना है, आपने इतने डिस्टेंस के साथ इसको ऐसे ऐसे राउंड लेते रहना है, जिसकी मदद से ये प्रॉपरली इसका कनेक्टर नीचे से बैठ जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा चैनल को हमारे। ओके, तो अभी मैंने एक डिस्कनेक्ट कर दिया था इसको, अभी मैं दोबारा कनेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत स्लो चार्जिंग ले रहा है। तो अगेन ये आ गया 39 पे। अभी आप देखें जैसे ही मैं इसको यहाँ से प्रेस करूँगा और यहाँ पे देखिएगा वोल्टेज एकदम बढ़ जाएंगे ऊपर, नहीं बढ़े ये। ठीक है, अच्छा ये प्रॉब्लम यहीं पर आ रही है क्योंकि इसमें यहाँ प्रॉब्लम आ रही है। तो जब इसको टाइट करते हैं, प्रॉपरली करते हैं, तो इसके जो वोल्टेज है वो एकदम से इंक्रीज़ हो जाते हैं। ये मैंने दबाए रखा हुआ है इसको, ये वोल्टेज इसके ऊपर जाना शुरू हो गए, जिसकी एम्पेयर है। और ये देखिए चार्जिंग स्टार्ट हो गई है। ये साइन जो आ रहा है इसका मतलब यही होता है कि प्रॉब्लम यहाँ पर कहीं पर है। तो इसको हम फिक्स करते हैं और फिक्स करने के बाद हम आपको दिखाएंगे कि ये कहाँ तक फिक्स हुआ है। अच्छा, तो मैंने इस पर जो है ना वो फ्लैक्स लगा दिया है। अब हमें ये करना है कि हीट गन लेके, और हीट गन का आपको इस तरह का नोज़ल ले लेना है और आपको इतने जो है वो डिस्टेंस के साथ इसको रखना है। अगर आप इसको एक ही जगह रोके रखेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएंगी, ये शॉर्ट भी हो सकता है, ये कम्प्लीटली डेड भी हो सकता है। तो आपको इस तरह मूव करते रहना है इस पर, क्योंकि एक हाथ से मुझे मूवी बनानी पड़ रही है और एक हाथ से काम करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीक जो है इसका प्रॉपरली स्टैंड बाय करूँगा, जिसकी मदद से आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। देखिए आपको इस तरह सोल्डिंग करना है और जब तक करना है जब आप इसको आप देखेंगे जो इसकी सोल्डिंग के सिल्वर कलर का जो ये इसमें सोल्ड है ये बिल्कुल चमकीला सा हो जाएगा, आपको पता चलेगा कि हाँ ये मेल्ट होना शुरू हो गया है। फिर आपको टाइट करना है। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो इसलिए मैं इसको पास कर देता हूँ। ठीक है, मैंने हीट गन हटा दी है और अभी इसकी थोड़ी देर के बाद आप इसको छोड़ देना है। अगर आप इसको मूव करेंगे तो ये जो है ये हिल जाएगा क्योंकि ये ड्राई हो रहा है। अभी 2 मिनट के लिए, 1 मिनट के लिए आपको इसको ठंडा होने देना है। ठंडा होने देने के बाद इसकी आप क्लीनिंग करेंगे कॉटन बड के साथ। और ये देखें कॉटन बड के साथ आपको थोड़ा सा अल्कोहल लेना है। अल्कोहल लेने के बाद हल्का हल्का सा आपको सफाई करनी है यहाँ पे जो लग गया एक्स्ट्रा। ये देखिए सारा कॉटन बड के ऊपर जो है ये आ गया है। तो जो साइडों में चला गया है इसका फ्लैक्स वो सारा हट जाएगा। ये सैमसंग का गैलेक्सी A12 है। अगर A13, A14 या A10 जो भी आता है, सबसे पहले आपने यहाँ करना है कि बजाय कि डायरेक्ट इसको आप इसका कैप ओपन करें, सबसे पहले आपने बेसिक्स प्रॉब्लम देखनी है। क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि छोटी छोटी प्रॉब्लम की वजह से जो है मोबाइल ऑन नहीं होता है। ये हो गया, आपने इसको पुश नहीं करना है यहाँ पे क्योंकि इसके जो छोटे छोटे से इसके जो इस तरह के धागे होते हैं वो इसमें चले जाते हैं अंदर। ठीक है, अब इसको कनेक्ट करके चेक करते हैं। अच्छा, मैंने इसको लगाया है इसमें, तो इसके बोर्ड का स्क्रू भी लगा देते हैं ताकि बोर्ड जो है वो हिले ना इसका। अच्छा, ये मैंने लगाया है। तो अभी इसका जब इस कंडीशन में होता है तो बहुत कम वोल्टेज ले रहा होता है, और जब ये प्रॉपरली ऑन हो जाता है तो फिर यहाँ पे जो इसके एम्पेयर है वो ज़्यादा हो जाते हैं। बैटरी इसमें बिल्कुल ज़ीरो है, इसकी वजह से जो है ये इस तरह शो कर रहा है। दोबारा सही है।
80 पे, 17 पे, 70 पे इस तरह जाएगा। और अगर मैं दूर से दिखाऊं तो अभी चार्जिंग लेगा इंशाल्लाह प्रॉपर्ली। यस, गर्मी हो गई है। सिक्सटी थ्री ये जाना चाहिए 1 एम्पेयर तक या 0 पॉइंट समथिंग। अभी तक सही जा रहा है ये ना। अगर ये 40-50 से नीचे हो तो स्लो होता है, लेकिन ये 50 से ऊपर है तो ये सही है। और ये लेगा बहुत देर में, क्योंकि बिल्कुल 0% जब बैटरी होती है तो ये बहुत देर में लेती है। मेरी इंशाल्लाह कोशिश यही होगी कि जो भी यहाँ पे मोबाइल रिपेयर हुआ करेगा उसके साथ साथ मैं आपको दिखाया करूँगा, ताकि अगर आपके साथ भी इस तरह का कोई मसला आए तो आप इसको ठीक कर सकते हैं। वीडियो को पॉज करना पड़ेगा, ये 2-3 मिनट लेगा, तो आपने परेशान नहीं होना है और कुछ हिलाना नहीं है इसमें। पहले आपने देखना है कि प्रॉपर्ली वर्किंग कर रहा है कि नहीं। ये देखिए ये आ गया है। अभी कुछ टाइम तक इसको हम ऐसे रहने देते हैं, एटलीस्ट 1% तो आ जाए, ताकि नेक्स्ट टाइम हम इसको जब ओपन करेंगे तो ये प्रॉपर्ली जो है ना वो जल्दी कनेक्ट हो जाया करे। और हमने इसके कैमरास वगैरह भी निकाले हुए हैं अभी, तो 1% या 2% हो जाए तो हम इसका कैप वगैरह भी लगाते हैं और इसको फिर टेस्ट करते हैं। तो अभी तक ये 1% पे है। मैंने इसका जो स्विच है वो यहाँ से निकाल के मैंने यहाँ लगा दिया, ताकि पता चल सके भाई कितने परसेंट हुआ है। ये 1% है अभी तक तो। चलो इसको फिर ऑन करके चेक करते हैं। बाकी चार्ज ये होता रहेगा, इस तरह फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। चलो जी, फाइनली ये ऑन हो गया है। अब हमने डायरेक्ट फास्ट चार्जर पे लगा दिया है, क्योंकि इस तरह पर स्लो चार्ज हो रहा था ये। ये मेरे पास किसी कस्टमर का मोबाइल फ़ोन आया है, तो आई थिंक इसका पास कोड डाल नहीं सकते क्योंकि उसमें उनकी प्राइवेसी है, लेकिन हम आपको टर्न ऑन करके ऐसे दिखा देते हैं इसमें। ये आ गया। तो फ़ोन कितने परसेंट हुआ है? 2% हो गया है। कैमरा अगर सही दिखा सके भाई। ओके, क्या ख्याल है, थोड़ा पासवर्ड मारें? क्या पासवर्ड है इनका? 12357 12357। ओके, तो ये हो गया है 2% हो गया है।